नमस्कार दोस्तों। मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि बर्ड्स की जो नोज़ होते हैं, जो मादा होती है, उनकी नोज़ डार्क ब्राउन क्यों हो जाती है। जो नाक सफ़ेद होता है, उसके बाद वो सीजन आने पर ब्राउन हो जाती है। तो ब्राउन होने का कारण है, ब्राउन होने का जो कारण है वो है कि सीजन पड़ने पर आप अगर बर्ड्स को ब्रीथ करने को नहीं दोगे, वो आप मक्खी वगैरह नहीं लगा दोगे, तो जो गर्मी होता है वो गर्मी बर्ड्स नोज के ज़रिए बाहर निकल लेता है। तो आप वो सीजन आने पर वो बर्ड्स आपका अगर उस बर्ड को ब्रीथ करने नहीं देते हो, तो बर्ड्स का जो नोज होता है वो ब्राउन हो जाता है और सीजन चला जाने पर वो सफ़ेद हो जाता है। इसलिए वो पार्ट्स जो होता है, सीजन आने पर आपको जो नोज़ दिखता है, वो सफ़ेद जो नाक होता है ना, वो ब्राउन होना शुरू हो जाता है, आपको पता लगेगा। और सीजन जाने के बाद फिर से वाइट होने लगेगा। मैं आपको एक बर्ड्स दिखाता हूँ। ये जो मादा है, ये एक मादा है। इसकी जो नोज़ है ना, वो ब्राउन हो गया था, लेकिन अब सीजन चला गया है तो फिर से सफ़ेद होना शुरू हो गया है। और बाकी ये जो आप देख रहे हैं, ये भी एक मादा है, लेकिन इसकी उम्र थोड़ी कम है। इसकी भी नाक थोड़ा हल्का ब्राउन होना शुरू हो गया है, लेकिन उसकी उम्र थोड़ा कम है, इसलिए आपको अच्छी तरह से नहीं दिखेगा। लेकिन ये वाला जो बड़ा है, इसका आपको पता लग रहा है शायद, इसका सफ़ेद होना शुरू हो गया है, क्योंकि इसका थोड़ा मैच्योर हो गया है ये, इसलिए। थैंक यू दोस्तों। आपने अगर मेरा चैनल लाइक किया और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, और नीचे जो बेल बटन है उसको भी दबाए। धन्यवाद।